Hello students, please subscribe the channel, drop a like, share and comment. After completion of two exercises from the chapter number 13 Shun Hook, aaj hum karenge Shun with S circle. When Shun follows the S circle or NS circle, it is represented by a small curl. It is a new term. Jab S circle ke saath Shun Hook ka sound aayega, to hum usko ek small curl ki tarah banayenge. इन अ कंटिन्यूशन ऑफ द सर्कल एज इन अगर एस सर्कल हमारा लेफ्ट साइड लेफ्ट मोशन से बनता है तो उसी के कंटिन्यूशन में राइट साइड पे कर्ल टर्न हो जाएगा और अगर हमारा एन एस सर्कल राइट मोशन से बनता है तो उसी डायरेक्शन में आगे आगे प्रोग्रेस होते हुए कर्ल राइट साइड में मूव ऑन करेगा. अभी आगे की इसमें हम पढ़ेंगे. अ थर्ड प्लेस वॉवल बिटवीन द एस एंड शन इज प्लेस्ड आउटसाइड द कर्ल. और इसमें वॉवल प्लेसिंग कैसे रहेगी, अगर शन और एस के बीच में वॉवल प्लेसिंग आती है तो सिर्फ थर्ड प्लेस वॉवल जो है वो पुट करेंगे एट द आउटसाइड ऑफ द कर्ल, कर्ल के आउटसाइड पे. वो कर्ल के आउटसाइड पे पुट करने से वॉवल वो उस स्ट्रोक का साउंड नहीं माना जाएगा, वो कर्ल का थर्ड प्लेस माना जाएगा. ठीक है, एनी अदर वॉवल इज नॉट इंडिकेटेड. मीन्स क्या कि फर्स्ट और सेकेंड पोजीशन का अगर कोई वॉवल आता है इन बिटवीन एस और शन तो वो हम इंडिकेट नहीं करेंगे, सिर्फ थर्ड प्लेस का वॉवल ही इंडिकेट करेंगे एट द आउटसाइड ऑफ द कर्ल ऑन द थर्ड प्लेस ऑफ द कर्ल. क्लियर है? एज इन डिसीजन डी ऑन द लाइन विद एस सर्कल देन कर्ल इज यूज हियर फॉर शन. क्लियर है? लाइट डॉट ऑन द सेकेंड प्लेस ऑफ डी आफ्टर इट एंड लाइट डॉट ऑन द थर्ड प्लेस ऑफ continuation of curl, okay, for the sake of third place vowel in between S and Shun. Clear hai? Position similar, P stroke on the line S circle with Shun curl. ठीक है, light dash on the second place of P after it and light dot on the third place of curl after it. Opposition P अबव द लाइन, सेम आउटलाइन है पोजिशन जैसी, ओनली क्या अबव द लाइन बनेगी और लाइट डैश ऑन द फर्स्ट प्लेस ऑफ पी बिफोर इट और रेस्ट ऑफ द आउटलाइन इज सेम हियर. डिस्पोजिशन डी थ्रू द लाइन एस सर्कल पी विद एस सर्कल विद शन कर्ल. ठीक है, लाइट डॉट ऑन द थर्ड प्लेस ऑफ डी आफ्टर इट, लाइट डैश ऑन द सेकेंड प्लेस ऑफ पी आफ्टर इट, लाइट डॉट ऑन द थर्ड प्लेस ऑफ कर्ल आफ्टर इट. प्रोपोजिशन P R on the line, another P with S circle, with Shun curl, and light dash on the first place of P after it, light dash on the second place of second P after it, light dot on the third place of curl after it. This is position. ठीक है, P with S circle with Shun curl, light dash on the second place of P after it. There is no vowel for the second or first place in between the S and Shun. Okay, next is taxation. T above the line, K stroke S circle and Shun curl is used here. Whole outline above the line. Light dot on the first place of T after it and there is no another vowel here. Next is physician. F through the line, S circle with Shun curl. Light dot on the third place of F before it and light dot on the third place of curl after it. Musician, M stroke on the line, S circle with Shun curl, U diphthong on third place of M after it and light dot on the third place of Shun curl after it. Succession, S circle K with another S circle with Shun curl, light dash on the second place of K before it. Next is sensation, S circle and stroke with another S circle with Shun curl, light dot on the second place of N before it. Next is transition, T with R hook above the line with NS circle. NS circle, this is the example of an NS circle. ठीक है, तो ये right motion से बना. Then Shun curl is used here and light dot on the first place of TR after it and light dot on the third place of Shun curl after it. नेक्स्ट इज अ फाइनल एस सर्कल इज प्लेस्ड इन साइड द कर्ल. अगर इसके आगे भी लास्ट एस सर्कल आ जाता है प्लूरल्स में तो उसको कहाँ बनाएंगे, तो उसको इन साइड द कर्ल बनाएंगे, कर्ल के अंदर ही बनाएंगे. एज इन
पोजेशन, अभी हमने ऊपर आउटलाइन बनाई पोजेशन की, उसमें पोजेशंस ऐड हो गया, तो कर्ल के अंदर ही एक छोटा सा सर्कल बनाएंगे जो क्या रिप्रेजेंट करेगा, एस सर्कल। डिसीजन, सेम आउटलाइन है, डिसीजंस, क्लियर है। नेक्स्ट फिजिशियन, अभी ऊपर करी, सेम आउटलाइन है, फिजिशियंस। नेक्स्ट ट्रांजिशन, सेम आउटलाइन, ट्रांजिशंस। नेक्स्ट इज इन वर्ड्स एंडिंग इन ओएशन और ओएशन, द स्ट्रोक एस एच एंड एन हुक आर जनरली यूज्ड। इसमें शन हुक यूज नहीं होगा, इसमें इश का स्ट्रोक विद एन हुक यूज होगा, क्योंकि उसको डिफ्थोंग को बनाने के लिए प्लेसिंग चाहिए ट्राइफोन को, क्लियर है। सिचुएशन, एस सर्कल टी थ्रू द लाइन विच इश स्ट्रोक विद एन हुक यूज्ड हियर, लाइट डॉट ऑन द थर्ड प्लेस ऑफ टी बिफोर इट, यू डिफ्थोंग विद टिक, दिस इज द ट्राइफोन, एंड ऑन द थर्ड प्लेस ऑफ इश बिफोर इट, एंड लाइट डैश ऑन द सेकेंड प्लेस ऑफ इश आफ्टर इट। नेक्स्ट इज ट्यूशन, टी थ्रू द लाइन इश स्ट्रोक एन हुक, यू डिफ्थोंग विद टिक, ट्राइफोन हो गया, ऑन द थर्ड प्लेस ऑफ इश बिफोर इट, लाइट डैश ऑन द सेकेंड प्लेस ऑफ इश आफ्टर इट। नेक्स्ट इज अ स्ट्रोक हुक्ड फॉर शन इज हाफ्ड टू इंडिकेट अ फाइनल टी और डी। तो कभी भी टी और डी के लिए पूरी की पूरी आउटलाइन हाफ हो जाएगी, लेकिन शन हुक उसी प्लेसिंग पे बनेगा। तो क्या करेंगे, जैसे मोशन हम बनाते हैं एम पूरा विद शन हुक, अगर यही फाइनल आएगा तो क्या मोशन, तो पूरा आउटलाइन हाफ कर देंगे। किसको हाफ करेंगे, ऑब्वियसली हम स्ट्रोक को हाफ करेंगे। एम हाफ डियर विद शन हुक ऑन द लाइन, हैवी डैश ऑन द सेकेंड प्लेस ऑफ एम आफ्टर इट, सेम आउटलाइन विद कॉशन। के हाफ डियर विद शन हुक अबव द लाइन, हैवी डैश ऑन द फर्स्ट प्लेस ऑफ के आफ्टर इट। फैशन, F half deer with shun hook above the line, light dot on the first place of F after it. Next, these are the short forms. Information, N with shun hook above the line indicates information. P on the line, B through the line indicates public, publish or published. Next is P with B with shun hook, publication. B with J, B on the line, J through the line, object or objected. Next is B on the line, J with shun hook through the line for objection. Downward R on the line, G with N hook used here for organize or organized. Downward R on the line, G NS circle, क्योंकि N का hook है, NS circle with curl, shun curl for organization. Satisfaction, S circle T with S circle with shun curl on the line. Investigation, N stroke above the line से start करते हुए V on the line पे finish होगा, S circle with shun curl. Yesterday, Y upward on the line से start करते हुए S circle T on the line. क्लियर है। आप लोगों को कोई भी परेशानी हो, कुछ भी पूछना हो, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, सब्सक्राइब द चैनल।